how to repair baffle filter lock of chimneys। जनरली आपने देखा होगा आपके बैफल फिल्टर लॉक के अंदर, बैफल फिल्टर में लॉक जो सा होता है वो आपको इस तरीके से मिलता है, ये लटका हुआ मिलता है। ये बेसिकली किस लिए लटकता है, ये आपका ओके बैफल फिल्टर लॉक है। ये आप देखें, जब आप इसको खींचते हैं तो ये स्प्रिंग एक्शन से दिस गोज बैक। ये इसलिए वापस चला जाता है, इसमें कोई स्प्रिंग नहीं है, इसके अंदर ये वायर लगी हुई है जो कि वायर टेंशन क्रिएट करती है और इस टेंशन से ये स्प्रिंग एक्शन मोड में आ जाता है। ये आप देखें, जैसे ही आप इसको खींचते हैं ये इस पर टेंशन बढ़ती है और ये इसको नीचे खींचता है, और जैसे ही आप इसको छोड़ते हैं ये टेंशन रिलीज करता है और ये वापस लॉक हो जाती है, आपका बैफल फिल्टर लॉक हो जाता है। ये खोलने के टाइम पे आप इसको खींचते हैं तो ये टेंशन क्रिएट होती है इसके अंदर और स्प्रिंग एक्शन काम करता है, आप इसको बाहर निकाल देते हैं। जब आप इसको छोड़ते हैं या इसको फिक्स करके लगाते हैं तो ये टेंशन इसमें रिलीज होती है और ये लॉक्स जोन से होते हैं बाहर आ जाते हैं और चिमनी के अंदर लॉक हो जाते हैं। अब ये जनरली आपको गुम जाती है तो आप ये सर्विस सेंटर से वायर मंगा सकते हैं। आपको पूरा लॉक बदलने की ज़रूरत नहीं है, फेंकने की ज़रूरत नहीं है, चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, कस्टमर से चार्ज करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ ये वायर मंगाएं। इसको लगाने का बड़ा सिंपल सा तरीका है। ये यहाँ पर इसके ग्रूव्स बने हुए हैं दोनों तरफ, इन ग्रूव में इस वायर को लें, ये इस होल के अंदर यहाँ पे रखें। ये आगे हुक बना हुआ है, इस हुक की बैक में ये यहाँ पर रेस्ट करेगा इसका सेंटर, और आपने इसको हाथ से प्रेस करके दूसरे साइड के हुक के अंदर इसको फिक्स कर देना है। दिस इज वेरी सिंपल। ये आपने, ये निकल आएगा, ये आपकी वायर है कंप्लीट। लगाने के लिए ये हुक में फंसाएं, बीच में मिडल पे पीछे से लाएं और नाउ दिस इज स्प्रिंग एक्शन इज ओवर देयर।